Today I would like you to join me in, we could start something which could give money to youngsters and a lot of happiness and joy to people who can come together and form a group and do something very enjoyable, and I think it will breathe life into our otherwise monotonous and secluded kind of lives which we lead separately from each other. So my idea was that youngsters who have a creative skill, they can like if they play the guitar or flute, or if they sing, or if they dance, or if they, because most of the youngsters nowadays can either sing or play the guitar or dance, and there are very very creative elders of any age group, 60s, 70s, 80s, whatever, and even younger, 40s, 50s, and if they have some free time in the evening and they would like to join with people of the same interests, then they could form a group, and every evening or once in a week or every weekend they could come together and they could sing or dance together, perform together, or maybe choreograph something together. And if they like acting, then this group could, you know, act. They could write a play together. They could act together. And there are so many ideas which we can do when we are together, when we are happy. It adds happiness to life. So, students, even in school, like after class 9, if you are creative, or class 7th or 8th, beyond this class, after school, if you are very good, if you are very talented in something, and if you would like to share it with a group who is appreciative and loving and would guide you, if you are good with computers, or you are very good in carving something, or woodwork, or painting, or drawing, or anything at all. So then you could join with elders, and if you make something for them, then maybe they would like to pay you for it. You could, if you're good in carpentry, you could design or make something out of bamboo, some shelves or some foldable, some light foldable, you know, things, and they could make it with you, they could guide you, and there are many such ideas which you could do. So I would like all of you to come forward and join me, and if you could send your idea and your address, then if there are many people, then we could form groups. I have been a lecturer in Dune University and various other colleges. It's almost 20 years since I've been teaching. So now I've now I'm trying to change my life to do something which is more enjoyable, more befitting my nature. It's my inner calling, and I would like to be happy. I want to give happiness, and I want to do something with my creativity. Yes, I love, I have learned classical music and dance, and I would like to do something with it. Maybe choreograph some dance drama, or just meet people and do something nice, and we'll see. It, you know, it just is an opportunity to open endless more possibilities. So just creating a family of like-minded people with like-minded interests, and you can take down my number. It is 9720243853. I'll repeat it: 9720243853. तो अगर आप सबके साथ मिलके कुछ करना चाहते हैं,
जैसे आप कुकिंग का भी कुछ कर सकते हैं, या डांस का, या ड्रामा नाटक, या गाने का, कुछ भी कॉन्सर्ट टाइप का, या ऐसे ही घर में चार पांच परिवार या चार पांच लोग मिल के कुछ शुरू कर सकते हैं। एंड एवरी वीक, मतलब हर हफ्ते आप मिलके उसको प्रैक्टिस कीजिए, कुछ कीजिए, तो वो अच्छा भी लगता है, हमें भी अच्छा लगता है, और उसके बाद हम कुछ कर भी सकते हैं। और अगर जैसे भागा दौड़ी करना है, कुछ करना है, तो अगर बच्चे आके जैसे जो कॉलेज में हैं या स्कूल में हैं, उनके साथ मिलके अगर बड़ा बड़े लोग कुछ करें, तो हम उनको कुछ पैसे भी दे सकते हैं, क्योंकि बच्चों को तो पैसों की ज़रूरत पड़ सकती है, और पैसे ना हो तो कुछ और दे सकते हैं, जैसे किताबें हैं या कुछ जो भी हमारे पास एक्स्ट्रा है, फालतू है, हमको ज़रूरत नहीं है और उनको काम आ जाए, तो वो भी दे सकते हैं। तो लाइक एक बस एक सब मिलके एक ऐसे ग्रुप्स हम बना सकते हैं कि रोज़ शाम को या हफ्ते में 3 दिन हम मिलें, और मिलके हम एक साथ गाना गाएं, या कोई जैसे बांसुरी या गिटार या तबला या कुछ भी कोई बजाए, और हम वो संगति हमें बहुत अच्छा लगता है, तो हम एक दूसरे को सिखाएं, एक दूसरे के साथ मिलके कुछ करें। तो ऐसा मैं करना चाहती हूँ, और अगर आपको ये आइडिया अच्छा लगा तो आप प्लीज़ मुझसे जुड़ जाइए, क्योंकि मैं ये करना चाहती हूँ, और एक बार हम जुड़ जाएं तो एक दूसरे की ज़िंदगी हम बहुत बेहतर कर सकते हैं। हम पिकनिक्स में जा सकते हैं, हम बच्चों को सिखा सकते हैं, गाइड कर सकते हैं, चाहे वो इंग्लिश हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, बड़े बच्चों को काफ़ी चीज़ों में गाइड कर सकते हैं। पर इसमें कोई कोई ज़बरदस्ती वाली बात नहीं है, कोई पॉलिटिक्स वाली बात नहीं है, कोई किसी को दबाव या कोई ज़बरदस्ती वाली बात नहीं है। जो भी करना है बड़े प्यार से, बड़ी खुशी से करना है। तो अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो मेरे 2 ईमेल एड्रेसेस हैं, आप उस पे भी मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। एक ईशानी डॉट डून है, जो इस चैनल के साथ भी लिखा हुआ है, ISHANI.DOON@gmail.com, और एक है रॉय ईशानी 443, ROY रॉय ISHANI, एक साथ मिले हुए, और फिर रॉय ईशानी फिर 443@gmail.com। तो चलिए हम ज़िंदगी को कुछ और अच्छा बनाते हैं, हम ज़िंदगी में कुछ खुशी लाते हैं, क्योंकि ऐसे होता है कभी कभी कि हमें बहुत शौक है डांस का, या बाहर जाने का, आउटिंग का, या ट्रैकिंग का, या राफ्टिंग का, पर हमारे जो घर में दूसरे लोग हैं उनको टाइम नहीं है, या उनको अच्छा नहीं लगता, तो उस कारण हम कहीं घुटके रह जाते हैं। फिर वो जो हमारा जो इंटरेस्ट होता है, या इवन कुछ खेलने का, फुटबॉल हो, कुछ भी हो, क्रिकेट हो, तो वो हमारा जो इंटरेस्ट है, वो जब हम नौकरी करने लग जाते हैं, या पढ़ाई में, नौकरी में, करियर पर्स्यूट्स, पैसा, तो उस चक्कर में कहीं वो हमारी जो खुशी वाली ज़िंदगी है वो कहीं कट जाती है, कहीं खो जाती है, कहीं मर जाती है। तो मैं चाहती हूँ कि थोड़ा सा हम अपने खुशी के साथ भी रिश्ता जोड़ के रखें, और अगर आपके परिवार में हैं जो कोई, अगर आपके परिवार में कोई भी आपके साथ नाचना नहीं चाहता, या गाना नहीं चाहता, या ट्रैकिंग पे नहीं जाना चाहता, तो आप हमें लिखिए, आप अपना नाम लिखिए, और आपका इंटरेस्ट लिखिए, आपका उम्र लिखिए, आप कहाँ रहते हैं लिखिए, फिर हम देखेंगे कि आपके घर के पास कौन से लोग हैं, या आपके शहर में कौन से लोग हैं जो आपके साथ जुड़ के कुछ करना चाहते हैं एक साथ, तो फिर आप उनसे मिलके, हम आपको उनसे मिलवा देंगे, और आप उनके साथ मिलके कुछ कर सकते हैं। और अगर आप वीडियो बना के हमारे साथ शेयर करेंगे तो हमें बहुत अच्छा लगेगा, एंड हम दूसरों को ऐसे बस मैं ज़िंदगी में खुशी देना चाहती हूँ और खुशी पाना चाहती हूँ। अगर हम 80 साल के भी हो गए हैं तो ज़रूरी नहीं है कि हम एकदम खाट पकड़ के लेट जाएं, हम फिर भी गाना गा सकते हैं, हम फिर भी नाच सकते हैं,
ठीक है, हम हो सकता है थोड़ी देर के लिए कर सकते हैं, पर मुझे लगता है कि वो जो खुशी हमें मिलेगी वो करके, तो हमें हम अपने जो भी बुढ़ापा या जो भी हमारी बाकी चीज़ें हैं हम उसको भूल सकते हैं, और उससे हमें उस खुशी से खुशी बढ़ती जाएगी, और जो हमारे जो उम्र में हमसे बड़े हैं वो हमें बहुत कुछ सिखा सकते हैं, और जो हमसे छोटे हैं वो भी हमें बहुत कुछ सिखा सकते हैं, सीख भी सकते हैं, सिखा भी सकते हैं। तो बस एक है कि ये एक पॉजिटिव आइडिया है, ज़िंदगी में पॉजिटिविटी लानी है, तो इसमें कोई झगड़ा या कोई मतलब वो कि हमें अपना नाम कमाना है या टैलेंट के लिए पैसा या नाम कमाना, ऐसा नहीं है। ये बेसिकली खुशी के लिए है, और अगर मतलब ऐसे लोग हैं जो आपके साथ मिलके एक ग्रुप बनाते हैं, फिर उसके बाद आप उसको यूट्यूब में अगर आप दिखाते हो और आपको बहुत लाइक्स मिलते हैं, फिर उसके बाद आप कुछ भी कर सकते हो। शहर में आपके अगर फैंस बढ़ जाते हैं तो फैंस के साथ आप कोई ऑडिटोरियम या कोई हॉल बुक करके आप वहाँ परफॉर्मेंस भी दे सकते हो, तो धीरे धीरे आप बढ़ सकते हो। ऐसा नहीं है कि अगर आप बैंक में काम करते हो पर आपको बहुत शौक है, आप ब्रेक डांस या कुछ भी कोई भी डांस या गाना कुछ करना चाहते हो, तो आपकी ज़िंदगी वो बैंक के तिजोरी में लॉक होके बंद होके रह गई, ऐसा नहीं है। तो मैं ये एक क्रिएटिव एक ग्रुप का अपॉर्चुनिटी देना चाहती हूँ, क्योंकि मैंने ज़िंदगी में बहुत महसूस किया है कि मैं पढ़ाती थी तो दिन रात वो पढ़ाना और वो अटेंडेंस मेंटेन करना और पेपर चेक करना, ये सब करते करते मैं मेरा बिल्कुल फिजिकल और मेंटल ब्रेकडाउन हो गया, और तो अब मैं नहीं पढ़ा सकती उस वे में, नहीं पढ़ा सकती। अगर हाँ, अगर कहीं राफ्टिंग करते करते इंग्लिश पढ़ाना हो या कहीं बाहर घूमते घूमते इंग्लिश पढ़ाना हो या कुछ भी कहीं भी, तो मैं ज़रूर पढ़ाऊँगी। तो वो एक बोझ की तरह नहीं, बट जस्ट क्रिएटिवली शेयर करना, ऑफ कोर्स स्टोरी राइटिंग, प्ले राइटिंग, ये सब मैं स्टूडेंट्स को भी करा चुकी हूँ, खुद भी मैंने बहुत सालों से मैं करती रही हूँ, स्टूडेंट्स को भी मैं बोलती रही हूँ, और स्टूडेंट्स ने इतना अच्छा किया क्लास में, तो वो भी मंत्रमुग्ध रह गए, मैं भी मंत्रमुग्ध रह गए। तो इट वॉज़ ऑल अ वेरी एन्जॉयबल जर्नी, एंड मैं चाहती हूँ कि हम खुशी को बढ़ाएं, और अगर हम खुश रहेंगे और ज़िंदगी में खुशी लाएंगे और प्यार लाएंगे, तो पैसे कहीं ना कहीं अरेंज हो ही जाएंगे। आई डोंट थिंक कि पैसों के पीछे हमें मरने की ज़रूरत है, हमें एक दूसरे के साथ मिलके कुछ अच्छा करने की ज़रूरत है। सो प्लीज़ कीप इन टच, थैंक यू।